जैसा कि एक हदीस में आया है कि इन्ना हाज़िल क़ुलूब लतस्दअ, हुज़ूर ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जो दिल है इंसानों के, इनके ऊपर जंग लग जाया करता है। तो पूछा, अल्लाह के रसूल, आपने फरमाया कि दिलों में जंग लग जाता है, हमारी तलवारों पर जंग लगता है, हम सैकल करते हैं, पॉलिश करते हैं, जंग उतर जाता है, फिर चमकदार तेग बुर्राक बन जाती है। तो दिलों का जो है उसके जंग को दूर करने की क्या शक्ल है? फरमाया कसरत तिलावतिल कुरान व कसरत ज़िक्रिल मौत, कसरत से कुरान का पढ़ना और कसरत से मौत को याद करना, इससे दिलों का जंग उतरता है।